अहमदाबाद और मुंबई को जोड़िबा को थिबा बुलेट ट्रेन परियोजना उपरे द्रुत गति रे काम आगे चली। ए भितर सरकार घोषणा करिसेंती सारा देश रे यार संभावना उपरे विचार करिवे और सर्वे कराइबे। गुरुवार राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू संसदर मिलित अधिवेशन को संबोधित करी एही सूचना दैछंती। सरकार उत्तर दक्षिण और पूर्व भारत में बुलेट ट्रेन कॉरिडोर पर अध्ययन करने निष्पत्ति नहीं। फिजिबिलिटी स्टडी करी बुलेट रूट किपरि रहिबो ताहा परखाजिबो। केते जमी दरकार हेबो, ट्रैक किपरि निर्माण करा जिवो और केते टंका खर्च हेबो, एने सर्वे हेबो। राष्ट्रपति कहिसेंती अहमदाबाद मुंबई मध्य हाई स्पीड रेल इकोसिस्टम निर्माण कार्य द्रुत बेगरे बढ़िबार लागिछि। अहमदाबाद और मुंबई मध्य 508 किलोमीटर लंबा हाई स्पीड कॉरिडोर देशर प्रथम होबाक जाउछि। यह उपरे बुलेट ट्रेन 320 किलोमीटर घंटा प्रति बेगरे दौड़िब। सुराट और भदोदरा रहणी सह ए दूरता को केवल 2 घंटा 7 मिनिट रे पूरा करिब। ब्यूरो रिपोर्ट, अक्षर न्यूज।